ଗୋଟେ ହେଲା ଆମର ପିଗମେଣ୍ଟ ଥାଏ, ତା ନାଁ ହେଲା ମେଲାନିନ। ମେଲାନିନ ପିଗମେଣ୍ଟ ର ମାତ୍ରା ଯଦି ଅଧିକ ରହେ ତାହେଲେ ଆମର କଲର୍ଟା ଅଧିକ ରହେ। ଯେମିତିକି ଆଫ୍ରିକାନ୍ ପିପୁଲ୍ସ ରେ ଅଧିକ ଥାଏ ତାଙ୍କ ପିଗମେଣ୍ଟଟା, ଆମର ହ୍ୱାଇଟିସ୍ ଇଣ୍ଡିଆନ ପପୁଲେସନ୍ସ ରେ କମ୍ ଥାଏ, ଆମର ଆମେରିକାନ ଫରେନର ମାନଙ୍କର କମ୍ ଥାଏ, ବହୁତ କମ୍ ଥାଏ, ଆମର ମିଡିୟମ୍ ଥାଏ, ସେଥିପାଇଁ ଆମର ହ୍ୱାଇଟିସ୍ କଲର୍ଟା ଆସେ। ତ ମେଲାନିନ ର ଦୁଇ ପ୍ରକାର ପୁଣି ଥାଏ, ୟୁ ମେଲାନିନ ଫିଓ ମେଲାନିନ। ଯାହାର ଯଦି ୟୁ ମେଲାନିନ ଫିଓ ମେଲାନିନ ରେସିଓ ଅଧିକ ହୁଏ ତାହେଲେ ଇନକ୍ରିଜ ହୁଏ, ତାହେଲେ ଆମର କଲର୍ଟା ଡାର୍କର ବେଶୀ ଦେଖାଯାଏ। ଆପଣ ବଡିରେ ବି ଦେଖିଥିବେ ବହୁତ ଡାର୍କର, ଆମ ହେୟାର ରେ ଅଧିକ ମେଲାନିନ ଥାଏ ସେଥିପାଇଁ କଳା ଦେଖାଯାଏ। ଆପଣଙ୍କ ଜେନାଇଟାଲ ଏରିଆରେ ନିପୁଲ ଏରିଆରେ ଦେଖିଥିବେ ଡାର୍କର କଲର ଥାଏ, କାରଣ ସେହି ଜାଗା ଗୁଡାରେ ମେଲାନିନ ର ଏମାଉଣ୍ଟ ଆଉ ନମ୍ବର ଅଧିକ ଥାଏ, ସେଥିପାଇଁ ଆମର କଲର ଡିଫରେଣ୍ଟ ଡିଫରେଣ୍ଟ ଆସେ। ଫରେନର ମାନଙ୍କର ଯେହେତୁ ମେଲାନିନ କଣ୍ଟେଣ୍ଟ ଟା କମ୍, ସେମାନଙ୍କ ସ୍କିନ କ୍ୟାନ୍ସର ଟା ବହୁତ କମ୍। କିନ୍ତୁ ଇଣ୍ଡିଆନ ପପୁଲେସନ ଆପଣ ସ୍କିନ କ୍ୟାନ୍ସର କେବେ ବହୁତ କମ୍ ଶୁଣିଥିବେ, ସେଥିପାଇଁ ମେଲାନିନ ଆମର ପ୍ରୋଟେକ୍ସନ ରୋଲ ପ୍ଲେ କରେ, କଲର ଆମକୁ ରଙ୍ଗ ଦିଏ। ମେଲାନିନ ର ଯଦି ସିନ୍ଥେସିସ ଆମର ନର୍ମାଲି ହବ, ନ୍ୟାଚୁରାଲି ହବ, ଫିଜିଓଲୋଜିକାଲି, ଯଦି ତାର କନ୍ଷ୍ଟିଚୁଏଣ୍ଟ ମାନେ ତାର କିଛି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ହୁଏ, ପ୍ୟାଥୋଲୋଜିନେସିସ ହୁଏ, ଆର ପ୍ୟାଥୋଲୋଜିକାଲ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ହୁଏ, ତାହେଲେ ମେଲାନିନ ର କଣ୍ଟେଣ୍ଟ ଟା ହଠାତ୍ ବଢିଯାଏ। କିଛି ଗୋଟେ ଇନଫ୍ଲାମେଟରୀ ଡିଜିଜ୍ ହେଲେ, କିଛି ମେଡିକେସନ ଖାଇଲେ, କିଛି ଏନଭାରମେଣ୍ଟାଲ ଚେଞ୍ଜେସ କଲେ, ନହେଲେ ଆପଣଙ୍କର କିଛି ଗୋଟେ ଜେନେଟିକ ରେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ହେଲେ ଆପଣଙ୍କର ମେଲାନିନ କଣ୍ଟେଣ୍ଟ ଟା ବଢିଯାଏ। ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆମେ ଯିବା ପୋଷ୍ଟ ଇନଫ୍ଲାମେଟରି ହାଇପର ପିଗମେଣ୍ଟେସନ, ଯୋଉଟା ଏହା ଅର୍ଥ କ'ଣ, ଯେକୌଣସି ଆପଣ ଡିଜିଜ୍ ହେଲେ, ଯେକୌଣସି ମାଡ଼ ଗୋଟେ ହଉ, ନହେଲେ କିଛି ଇଞ୍ଜୁରୀ ହଉ, ନହେଲେ ଆପଣଙ୍କ ଫେସ୍ରେ ଦେଖିଥିବେ ପିମ୍ପଲ୍ସ ହେଲେ, ପିମ୍ପଲ୍ସଟାକୁ ଆପଣ ଖଣ୍ଡିଆ କରିଦେଲେ, ତାପରେ ଆପଣ ଦେଖିଥିବେ କେତେ ଦିନ ପରେ ଦାଗ ହେଇଯାଏ। ପିମ୍ପଲ୍ସ ସେତିକି ଆପଣଙ୍କୁ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ କରେନି, ଆପଣଙ୍କ ଦାଗ ଗୁଡା ଆପଣଙ୍କୁ ବହୁତ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ କରେ, କାହିଁକିନା ଦୂରରୁ ଏଇଟା ବହୁତ ଭଲସେ ଦେଖାଯାଏ ଆପଣଙ୍କ ଦାଗଟା, ପିମ୍ପଲ୍ସ କମ୍ ଦେଖାଯାଏ। ସେଥିପାଇଁ ଆପଣ ପିମ୍ପଲ୍ସ ର ଦାଗ ପ୍ରତି ବେଶୀ କନ୍ସର୍ନ ଥାନ୍ତି, କାହିଁକି ଆପଣ ସବୁବେଳେ ପିକ୍ କରନ୍ତି। ପିମ୍ପଲ୍ସ ଗୋଟେ ନ୍ୟାଚୁରାଲ ପ୍ରୋସେସ ରେ ହବ, ଆଡୋଲେସେଣ୍ଟ ପିରିୟଡ ରେ ଆପଣ କିଛିଟା ହର୍ମୋନାଲ ଚେଞ୍ଜେସ ଯୋଗୁଁ ପିମ୍ପଲ୍ସ ହବ, ଧୀରେ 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 ତା ପିମ୍ପଲ୍ସ ଟା ଚେଞ୍ଜେସ ହେଇକି ଆପଣଙ୍କର ଭଲ ହେଇଯିବ, କିନ୍ତୁ ଦାଗଟା ରହିବନି। ଯଦି ଆପଣ ତାକୁ ପିକ୍ କରିବେ, ସବୁବେଳେ ହାତ ମୁହଁରେ ମାରିବେ, ନଖ ଲମ୍ବା ଲମ୍ବା ରଖି ସବୁବେଳେ ତାକୁ କୁଣ୍ଡେଇବେ, ଖଣ୍ଡିଆ କରିବେ, ତାହେଲେ ଆପଣଙ୍କ ଦାଗଟା ବେଶୀ ହବ। ଯେଉଁ ପେସେଣ୍ଟ ଆମ ପାଖକୁ ଆସନ୍ତି ବହୁତ ଦାଗ ନେଇକି, ଆମେ ଦେଖୁଛୁ ସେମାନେ ସବୁବେଳେ ପିକ୍ କରୁଛନ୍ତି, ତାଙ୍କ ନଖ ସବୁ ଲମ୍ବା ଲମ୍ବା ଥାଏ, ତ ସେଇଟା ଗୋଟେ ହେଲା ପୋଷ୍ଟ ଇନଫ୍ଲାମେଟରି ହାଇପର ପିଗମେଣ୍ଟେସନ କହନ୍ତି, ଯୋଉଟାକୁ ଆମେ ଟ୍ରିଟମେଣ୍ଟ କରୁ, କିଛି ସ୍ପେସିଫିକ ଟ୍ରିଟମେଣ୍ଟ ସେଟା ଚାଲିଯିବ, କିଛି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ଅସୁବିଧା ହୁଏନି। ନେକ୍ସଟ ଆମେ ଯଦି ଆମେ ଭାବିବା ଟ୍ୟାନିଂ ଗୋଟେ ଅଛି, ଟ୍ୟାନିଂ କ'ଣ, ଆମର ସନ୍ ଏକ୍ସପୋଜର, ଦେଖନ୍ତୁ ଆଗର ସନ୍ ଏକ୍ସପୋଜର ଡିଫରେଣ୍ଟ, ଏବେର ସନ୍ ଏକ୍ସପୋଜର ଡିଫରେଣ୍ଟ। ଏବେ ଆମର ଓଜନ ଲେୟାରଟା ଧୀରେ ଧୀରେ ପତଳା ହେଇଗଲାଣି, ଖରାପ ହେଇଗଲାଣି ପଲ୍ୟୁସନ ଯୋଗୁଁ, ତ ଆମର ଅଲ୍ଟ୍ରାଭାୟୋଲେଟ ଏ ବି ସବୁ କାଇଣ୍ଡ ଅଫ ଅଲ୍ଟ୍ରାଭାୟୋଲେଟ ଆମର ଆସିପାରୁଛି, ସବୁ ଦ୍ୱାରା ସବୁ ଆମର ଉପଦେହରେ ପଡୁଛି। ଆପଣ ଦେଖିଥିବେ ଯେତେବେଳେ ଆପଣ ବାହାରକୁ ଯାଉଛନ୍ତି, ଡ୍ରେସ୍ ପିନ୍ଧୁଛନ୍ତି, ଆପଣଙ୍କର ଅଧା ପାର୍ଟ ବାହାରଟା କଳା ପଡିଯାଏ, ଭିତରଟା କଭର୍ଡ ଏରିଆଟା କଳା ପଡିନଥାଏ, ଭଲ ଥାଏ, ତ ସେଟାକୁ ଆମେ ଟ୍ୟାନିଂ କୁହାଯାଏ। ସେଟା ଫେସ୍ରେ ବି ଦେଖାଯାଏ, ହାତରେ ବି ଦେଖାଯାଏ, ଯୋଉ ପାର୍ଟରେ ଆପଣ ଖରା ପଡିଲା ସେଇ ପାର୍ଟଟା ଦେଖାଯାଏ। ଆଉ ଗୋଟେ ଜିନିଷ ଆମେ ଦେଖିଛୁ, ମୋବାଇଲ ୟୁଜ୍ କରନ୍ତି ଆପଣଙ୍କ ଏଲଇ, ଆଜିକାଲି କମନ୍ ହେଇଗଲାଣି, ଆଗେ ବଲ୍ବ ଲାଇଟ୍ ଥିଲା, ଏବେ ମୋବାଇଲ ୟୁଜ୍ କରୁଛନ୍ତି ଆପଣ, ଏଲଇଡି ଲାଇଟ୍, ଆମର ମୋଷ୍ଟ ଅଫ ଦ ଘରେ ଆମର ଏଲଇଡି ଲାଇଟ୍ ଲାଗୁଛି, ତାପରେ ଲ୍ୟାପଟପ୍ ରେ ଆପଣ ବହୁତ କ୍ଲୋଜ୍ ବସୁଛନ୍ତି, ସେଗୁଡ଼ାରେ ବି ରେ ପଡିକି ଆମର କିଛିଟା ସ୍କିନ୍ ରେ ଚେଞ୍ଜେସ୍ ହୁଏ, ଅକ୍ସିଡେସନ୍ ହୁଏ, କିଛିଟା ଗୋଟେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହୁଏ, ଯୋଉଟା କି ଆମର ପିଗମେଣ୍ଟେସନ ଆଉ ଟ୍ୟାନିଂ ଆଉ ଡିଜିଜ୍ ଆଗ୍ରାଭେସନ୍ସ ରେ ବହୁତ ହେଲ୍ପ କରେ, ମାନେ ବହୁତ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ କରାଏ। ତ ଆପଣ ଯେତେ ପାରିବେ ଏସବୁ ଏଲଇଡି ଲାଇଟ୍ ନ୍ୟାଚୁରାଲ ଇଏରେ ବଞ୍ଚିକି ରହିବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରିବେ। ତ ନେକ୍ସଟ ଡିଜିଜ୍ ଆମର ଯଦି କହାଯିବ ଫେସ୍ ର ଟେମ୍ପଲ ଏରିଆ, ଏଇଟାକୁ ଆମର କହନ୍ତି ଏଲିଭେଟେଡ ଏରିଆ। ଏଇ ଏରିଆରେ ଆମେ ଦେଖିଛୁ ଡାର୍କର ଡାର୍କର ହେଇକି ଲିଜନ୍ସ ଦେଖାଯାଏ, ଟିକେ ପାଉଁଶିଆ ଦେଖାଯାଏ, ଡାର୍କର ଦେଖାଯାଏ। ତ ମୋଷ୍ଟ ଅଫ ଦ ଟାଇମ୍ ଲେଡିଜ୍ ମାନେ ହଉ, ଜେଣ୍ଟସ୍ ମାନେ ହଉ, କସ୍ମେଟିକଟା ଏବେ ମସ୍ଟ ହେଇଗଲାଣି, ତ ଡିଫରେଣ୍ଟ ଡିଫରେଣ୍ଟ ହଣ୍ଡ୍ରେଡ୍ସ ଅଫ ପ୍ରଡକ୍ଟ ଆମର ଦେଖୁଛନ୍ତି, ଅନଲାଇନ୍ ଦେଖୁଛନ୍ତି, ଟିଭିରେ ଦେଖୁଛନ୍ତି, ଗ୍ଲୋଇଂ ପାଇଁ ଦେଖୁଛନ୍ତି, ତ ସମସ୍ତେ ଭାବୁଛନ୍ତି ଆମେ କିଛି ଗୋଟେ ଫେସ୍ ରେ ଚେଞ୍ଜେସ୍ କରିଦେବୁ, ତ କିଛି ନା ଗୋଟେ ଟ୍ରାଏ କରୁଛନ୍ତି କ୍ରିମ, ଦେନ୍ ଆଉ ଗୋଟେ କ୍ରିମ ଟ୍ରାଏ କରୁଛନ୍ତି, ଯଦ୍ୱାରା କଣ ହୁଏ, ଗୋଟେ କ୍ରିମ ରେ କଣ କଣ କନ୍ସିଷ୍ଟେଣ୍ଟ ଥାଏ ଜାଣିନଥାନ୍ତି। ତ ଏଠି ଆପଣ ମନେ ରଖିବେ, ଆପଣ କୌଣସି ବି କସ୍ମେଟିକ ଲଗେଇଲା ପରେ କେତେ 15 ଡେଜ୍ 20 ଡେଜ୍ ପରେ ଶୁଣିବେ ଲୋକଙ୍କ ଠୁ ଯେ ଆପଣ ଟିକେ ଡାର୍କର ଦେଖାଯାଉଛନ୍ତି, ନହେଲେ ଆପଣ ଫିଲ୍ କରିବେ ଯେ କିଛି ଟିକେ ଫେସ୍ ଟା ଟିକେ ଡାର୍କର ଦେଖାଯାଉଛି, ଷ୍ଟପ୍ ଦାଟ କସ୍ମେଟିକ, ଚେଞ୍ଜ କରିଦେବେ କସ୍ମେଟିକ, ବେଟର ଆପଣ ଗୋଟେ ଡର୍ମାଟୋଲୋଜିଷ୍ଟ ପାଖକୁ ଯିବେ, ମତେ ଏଟା ସୁଟ୍ କରୁନି, ନହେଲେ କିଛି ଗୋଟେ ଆଉ ନୂଆ ମେଡିକେସନ ଦେବେ, ନହେଲେ ମୁଁ ଏଇ କସ୍ମେଟିକ ୟୁଜ୍ କରୁଛି, ଏସବୁ କହିଲେ ଆପଣ ଯେତିକି ଆପଣଙ୍କର ଚେଞ୍ଜେସ୍ ଆସିଥିଲା ଡାର୍କ କଲର ସେଟା ସେଠି ଷ୍ଟପ୍ ହେଇଯିବ, ତାପରେ ଆଉ ଆଗକୁ ଜୀବନ ସେଟାରେ ଆମେ ଟ୍ରିଟମେଣ୍ଟ କରିବା। ଆଉ ଯଦି ଆପଣ ନ ଶୁଣିକି ଆପଣ ଲଗେଇ ଚାଲିବେ ଇରିଭର୍ସିବଲ ଡେମେଜ୍ ହେଇଯିବ, ତ ତାକୁ ପ୍ରିଭେନ୍ସନ୍ କରିବେ। ତାର ଡିଜିଜ୍ ର ନାଁ କୁ ରିଲ୍ସ ମେଲାନୋସିସ, ଏଇ ଜାଗାରେ ବେଶୀ ବେଶୀ ଦାଗ ହେଇଯାଏ। ନେକ୍ସଟ ଆମେ ଏରିଆକୁ ଯିବା ପେରି ଅର୍ବିଟାଲ ପିଗମେଣ୍ଟେସନ, ଆଖି ଚାରିପଟେ ପିଗମେଣ୍ଟେସନ ହେବା, ଏଟା ଆମ ଷ୍ଟ୍ରେସ୍ ଯୋଗୁଁ ହେଇପାରିବ, ଆପଣଙ୍କର ଫ୍ୟାମିଲିଆଲ ଯଦି ଅଛି ହେଇପାରିବ, କିଛି ଆପଣ ମେଡିକେସନ୍ସ ଖାଉଛନ୍ତି, ଷ୍ଟ୍ରେସ୍ ଅଛନ୍ତି, ଫିଭର ଅଛନ୍ତି, ଏକ୍ଜାମ୍ ଅଛି, ସେଟା ଇରିଭର୍ସିବଲ, କିଛି ଦିନ ପରେ ଆପଣ ଖିଆପିଆ କରିବେ ନର୍ମାଲ ହେଇଯିବେ, ଭଲ ହେଇଯିବ, କିନ୍ତୁ ଫ୍ୟାମିଲିଆଲ ଆଉ ଜେନେଟିକ ଯୋଉଟା ଥାଏ ସେଟା ମୋଷ୍ଟଲି ଯାଏନି।
रेगुलरली किसी ट्रीटमेंट करू तो भल हो जाए। नेक्स्ट आप खरारे बुलिक आसला पर भी देखी थे पेरिओर्बिटल बेस ब्लाक देखा जाए तो सनस्क्रीन और सन प्रोटेक्शन मस्ट। नेक्स्ट आप एरिया को एरिया जस्ट आम साइड अफ आई से एरिया देखी बहुत फिक्सन एमती करके लोक शुअंती से एरिया फिक्सन हुए से एरिया बहुत शोवा जो गोटे मैचुरेशनल और कहते फ्रिक्सनाल डर्माटाइटिस गोटे कला कलर मेलानोसिस जाए से आवोड आम मेडिकेशन सब आवोड करने पिगमेंटरी एजेंट के दो डी पिगमेंटिंग एजेंट तो भल हो जाए। नेक्स्ट मोस्ट कमन जो देखा मेलाजमा डिस्कस करवा मेलाजमा जोटा कि गालर दि साइड देखा जाए नाकर सेन्ट्राल पार्ट देखा जाए मेलाजमा कौन से कमी आप जानवे ब्राउन कलर देखा जीवो आउ टिके नेटवर्क टाइप रही थी नेटवर्क भाया है दीटा गाल रही नाक रही धीरे धीरे देखिए दि प्रकार आसार टी डीपर बेस डार्कर देखा जी डार्कर देखा ट्रीटमेंट टी रेजिस्टेंट हम लंगर ट्रीटमेंट दरकार पड़ पारे अर्थ पिगमेंटा टी डीप रु आदि लाइट कलर देखा ब्राउन कलर देखा देन टी सुपरफिशियल अच्छी जल्दी पड़े आम डाक्टर देखे ट्रीटमेंट करा पड़ो टाइप्स भी थाए मोस्टली आम सेंट्रल पार्ट नोज पार्ट हुए गाल हुए एपट आड़े एक्सटेड भी करें मोस्टली सेंट्रोफेसियल एरिया होता है कारण भितर आम देखी सन एक्सपोजर मोस्टली आम देखी प्रेगनेंसी जो मैंने थांती प्रेग्नेंट थांती प्रेग्नेंसी पीरियड रे एटा स्टार्ट होई थाए धीरे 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 प्रेग्नेंसी पीरियड ओवर हो जाए मैंने हार्मोनल इफेक्ट जो और प्रेग्नेंसी पीरियड ओवर हेला पारे धीरे धीरे केजन कर भल हो जाए केजन कर परसिस्ट हुए प्रेग्नेंसी पीरियड रे ना चेंज हो जाए कमी क्लोजमा कहू तापर एको यदि हेला लेटर पार्ट रे तको मोर मेलाजमा कहू तो मेलाजमा जो रहिले प्रेग्नेंसी पारे तो सही केस रे आमे देखिछु जो माने ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स बहुत खांती हार्मोनल चेंजेस किछ जो ना किसी कस्मेटिक जो तो बेस ना जेनेटिक्स जो और सन एक्सपोजर जो मेलाजमा मोस्टली नेक्स्ट आप मेलाजमा पर देखिए मेलाजमा नेक्स्ट देखिए छोट छोट जाई भाया है छोट छोट टिके टिके दाना दाना उपरकू उठी जाए तो डीपीएन को और नाम मेडिकल टर्म डर्माटोसिस पैपुलस नाइग्रिगन्स बड़ बड़ होता है देखिए वयस्क लोक बड़ बड़ दाग दाग ठाकी ठाकी थाए भी कला कला देखा जाए तो सेबरी केराटोसिस गोटे बेनाइन भेरइट ट्यूमर जाए तो आरएफसी करू मेडिकेशन जाए ना दूर कितना ब्लाक ब्लाक देखा जाए कि छोट छोट एलिवेटेड लीजन छुईले दाना दाना लगुवर पिगमेंटेशन नुह गोटे ट्यूमर टाइप बेनाइन ट्यूमर जो ऑपरेशन करले पड़ जाए आरएफसी करू रेडियो फ्रिक्वेंसी कटरी करू ना किसी माइक्रोडर्म एब्राजन करू। नेक्स्ट पार्ट है लेंटीजेंस मैंने खरा को गला गोटे स्मल स्मल ब्राउन रोल आप देखिए गोटे मेलाजमा मेलाजमा टू कमी डिफरेनसीएट करेंगे मेलाजमा है नेटवर्क भाई थी कि छोट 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 ब्राउन कलर रिस्क्रीट लिजन सब आड़े थी एपटे थी देखिए एपटे थी देखिए एपट एरिया थे लेंटीजेंस कहते मैंने जाई कहुए ओडिया जाई कहीपरेंगे आउटे अच्छी आउटे प्रकार जाई अच्छी ब्लू कलर देखा मैंने छुआ बेल थी नोरीस निवस हरीस निवस डिफरेंट नो निवस ऑफ ओटा सब गोल बहुत गुडे ना अच्छे। नेक्स्ट पार्ट रही आप जस्ट फ्रेकल्स फ्रेकल्स आउट पार्ट अच्छे टी डार्कर थी लेंटीजेंस टी ब्राउनिश देखा फ्रेकल्स टी डार्कर देखा कि मेलाजमा गोटे नेटवर्क भाला थोड़ा आइसोलेटेड है डिफरेंसिएट है सब जगह थी नंबर धीरे धीरे खराब आप जीवन नंबर धीरे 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 बढ़ी थाए सनस्क्रीन लगे टी हाफ कलर चेंज हुए मोस्टली लेजर ट्रीटमेंट टाइम लेजर गोटे अच्छी बहुत भल कम करे आउ डर्माब्रेजन भी बहुत भल से कम जदी किछ डार्क स्पॉट मु जदी कॉमन डार्क स्पॉट रो कारण ओडा आपण डिस्कस करतली सेमते किछ आपण पाउछन इमीडिएटली आपण डर्माटोलॉजिस्ट पाकु जानतु आपण को ट्रीटमेंट करंतु निहाती देन आपण को सेंट्रल पार्ट ऑफ ट्रीटमेंट कोन रे फर्स्ट आल आपण काउंसलिंग कोन यूज करछन हिस्ट्री नेबा पडिबो कोन कोन यूज करछन कॉस्मेटिक्स आपण के जण कछन कॉस्मेटिक कोन यूज करछन कहंतनी आपण लुचै यूज जो यंग पॉपुलेशन रहंती यंगस्टर माने एडोलेसेंट माने लुचांती लुचै किछ ओडा यूज करंती कैना संग माने यूज करंती दे आर यूजिंग द सेम वन किंतु सेटा यूज न करबाटा म एडवाइस करबी जदी यूज करछन्ते कहि देबे डाक्टरनको पाखु गला डाक्टर जो कहन्ती डाक्टरन पाखरे किछि भी लुचैबेनी डाक्टरनको कॉस्मेटिक पार्टा कहि देबे काईना जितलो इरिवर्सिबल डैमेज हे जाउची आमे फेस टाकु ट्रीटमेंट करला हम बहुत डिफिकल्ट होची त स्किन सहित कोनोसे एक्सपेरिमेंट करंतुनी एटा फर्स्ट हम काउंसलिंग पार्ट रे गला। नेक्स्ट हम ट्रीटमेंट पार्ट रे सबुथिरे फर्स्ट आछि हमर खरा टू प्रोटेक्शन लेबा हमर एलईडी लाइट टू प्रोटेक्शन लेबा बाहर एनवायरमेंट टू प्रोटेक्शन लेबा जेनेटिक्स को आमे चेंज कर पाइब माने जहां हमर पेरेंट्स को थिला हमर यंग को थिला सेटा जदि हम पाखु को आछि सेई रंगटा आछि चेंज कर सस्टेन करके रंग को मेंटेन करके रही पार्बा आउ डार्कर सफा रही पार्बा क्लीन रही पार्बा।
तो केमिति करबा फर्स्ट हला आपनकर सनस्क्रीन आउ सन टू बंची रहबा पूरा गोडे घाडी की क्लोज हे रहबे तो एठी मु आउडे पॉइंट कहबे कोन असुविधा हे जे हमर विटामिन डी रे प्रॉब्लम हो जे जदी मु पेशेंट को एडवाइस करबे जे पूरा कवर हे की रही जाओ ताहले असुविधा कोन हबो तो विटामिन डी रे डेफिशिएंसी हे जीव जो सकाल जो कहलिया खराटा से 10-15 मिनट सब बसंतु जोटा कि विटामिन डी डेफिशिएंसी हम नहीं क्या प्रॉब्लम होगा जो झील मैंने पूरा कवर होकर रही दिन सारा यहाँ गोटे बेनिफिट निहाती करवा दरकार। नेक्स्ट आप कौन करेंगे छेना जितिय खाद्य योगर्ट दही मिल्क जितिय फुड जो बहुत विटामिन डी तैयारी से गुडाक निहाती आप फुड इे आड करेंगे आउ स्ट्रेस स्ट्रेस सब गोटे सेन्ट्राल पार्ट थाए स्किन स्ट्रेस टा के ऑक्सीडेशन से जाए बॉडी चेंजेस आसी जाए देखिए आप व्यस्त होने फेस टा कला पड़ जाए तो स्ट्रेस टा सेंट्रल पार्ट स्ट्रेस टा को अवॉइड करेंगे। कॉस्मेटिक लगे पक्षपटे देखने पड़े फास्ट तो सुट करना देखिए निहती कला पड़ुन देखिए 10-15 दिन मैसे पढ़ुंत स्टप दैट वन देक्स देखिए पक्षपटे एसपीएफ लिखाई ना डेट सब देखिए एक्सपायरी डेट अच्छी ना नेक्स्ट जिन एसपीएफ मिनिमम एसपीएफ 30 आप यूज करेंगे एसपीएफ कौन सन प्रोटेक्शन फैक्टर से भितर आड कराई बहुत गुड क्रीम आज कल एसपीएफ वाला यूज कर एसपीएफ अच्छी बहुत भल कस्मेटिक यूज करतु। नेक्स्ट आपण खाली सनस्क्रीन लगे चाहूँगी तो सब बेस्ट कहते तो ड्राई स्किन ऑयली सनस्क्रीन यूज करेंगे आउ आपर ये ऑयली स्किन आपंकर आकुआ बेस गोटे मिले सब बेले जो सनस्क्रीन आप डॉक्टर को कहे मो फेस टाइम ऑयली से अनुसार सनस्क्रीन करते से आपको देदेवे आप सनस्क्रीन गोटे आकुआ बेस लिखाई थे आकुआ बेस सनस्क्रीन आप यूज करेंगे तो आपको किसी असुविधा हमन आउ गए कौन सनस्क्रीन लगे सब खराब को जीवार हाफ एन आवर पूर्व सांगे सांगे लगे कि बाहर गले किसी काम कर जेकोसी क्रीम लगे इट विल स्टे मैंने काम कर 3-4 आवर्स एगेन आपको रिपीटेशन करा पड़ो तो सनस्क्रीन आम मोस्टली जार पूरा डेमेज स्किन थाए बहुत डार्क स्पॉट थाए आम दिन को तीन थर लगे टाइमिंग मोस्टली आम 8-11 2 रखू आउ इवनिंग पार्ट्रे दरकार ना नाइट रे आम डी पिगमेंटिंग एजेंट दू आप सब तीन घंटा ग्याप सनस्क्रीन लगे पड़ा बिफोर सनस्क्रीन लगे पूर्व फेस टाक भलसे वाश करेंगे सब जो डिजीज रहा सेंट्रल पार्ट आप सनस्क्रीन रहा नेक्स्ट पार्ट रहा डी पिगमेंटिंग एजेंट आम गुड़ाई डी पिगमेंटिंग एजेंट यूज करूँ आम नाचुराल भी आम देखिए शुनी थे हल्दी बेसन सब आम सब लगाती बहुत जिन अच्छी महू गोटा भी डी पिगमेंटिंग एजेंट भाई कम कैर आप ट्राए करेंगे कहबी होम रेमेडीज ट्राए करूँ जी से कुड नट आज किसी बेनिफिट पाइले कुड नट गेट द बेनिफिट देन आम पाक आसतु आम सनस्क्रीन तो मस्ट यूज करेंगे देन आम स्पेसिफिक ट्रीटमेंट अच्छे आर्गुटिन बेस्ड कोजिक एसिड बेस्ड आम ट्रिपल कम्बिनेसन दू निजे निजे एक्सपेरिमेंट करें डायग्नोसीस करूँ देन कौन ट्रीटमेंट दू सनस्क्रीन तो आप पचारे डाक्टर को आप यूज करेंगे कि आगुड़ा फेस टाक डिस्कसन कर डाक्टर सहित क्लासीफाई कर पिगमेंटिंग एजेंट गुडाई अच्छे नेक्स्ट आम अच्छी आडभांस ट्रीटमेंट अच्छी गोटे पिलिंग आम कर केमिकल पिलिंग से ग्लाइकोलिक एसिड पिलिंग प्लस डिस्लैक्टिक एसिड सब गुडा मैंडेलिक एसिड सब येलो पिल अच्छी ब्लैक पिल अच्छी सब पिलिंग गुडा मोस्टली यूज करूँ क्या सुट क्या देखिए कंटिन्यू करूँ ग्लो करते नेक्स्ट आम ट्रीटमेंट कौन लेजर ट्रीटमेंट जो आपको लेजर पकईदे स्पट गुडा आराम से आमर जो मेलानिन पिगमेंट आर जते बेले तयार हुए बेसी तयार हुए जते से गोटे से मझरी गोटे फैक्टर थाए ऑक्सीडेशन हुए ऑक्सीडेशन माने कोन आमर ऑक्साइड सुपर ऑक्साइड रेडिकल्स तयार हुए सेथिरे आमर बॉडी रे तो कोन थाए ना एंटीऑक्सीडेंट थांदे जिंक कॉपर ए माने सब एंटीऑक्सीडेंट भले काम करते गोटे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स थाए जो माने कि एंटीऑक्सीडेंट भले काम करते तो से माने स्कैवेंजिंग कर दियंते से जो सुपर ऑक्साइड जो द्वारा कि मेलानिन पिगमेंट ता बेसी तयार हेइ पारेनी जोटा कि डार्कर बेसी तो आमर जदि स्ट्रेस नेबा ऑक्सीडेशन बेसी हबो ताहले आमर सेंट्रल पार्ट आमर जो प्रॉब्लम होछ मेलानिन बेसी सिक्रेट हबो लाइफस्टाइल जेंति हम जल्दी उठिबा जल्दी खाइबा कम बेसी समय सोइबा बहुत समय सोइबा चेष्टा करंतु बॉडी को रेस्ट देबा चेष्टा करंतु जतरे कि स्ट्रेस हबनी स्ट्रेस ले आमर मेलानिन बेसी तयार हेबेनी जे पिगमेंटेशन होछ जल्दी पिगमेंटेशन हो विन ऑफ हे जे भल होइछ बुझि पले तो सबुतर मेन पार्ट रे आपन लाइफस्टाइल होछ आउटे आमर होछ मेटाबॉलिक सिंड्रोम आउटे जे डिजीज सेमति रिलेटेड अछि लाइफस्टाइल से त डार्कर रो मेनली हला ई डिजीज कहली लाइफ स्टाइल सहित लेस बेसी अफेक्टेड ना बेसी रिलेशनशिप ना कि गोटे स्पेसीफिक डिजीज अच्छी कहते एकांथोसिस नाइग्रिकन्स देखिए बेक कला पड़ जाए देखिए बहुत लेडिंग देखिए मेल को देखिए टी हेल्दी होगा बेक कला पड़ जाए यही आड़ कवर होस रईड आड़ कव
कभरेज आसे टिके वेलवेट लगे एकांथोसिस नाइग्रिकन्स कहते हैं डायरेक्टली रिलेटेड थाए आप वेट सहित आपवा सहित हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स फुड सहित जो आप खाते बहुत कार्बोहाइड्रेट फुड बहुत हाई ग्लाइसेमिक जो बाहर खाते फास्ट फुड डायरेक्टली रिलेशनशिप थाए आउ गोटे जिन आपको वेट गेन धीरे धीरे जो वेट गेन हुए आपर वेट गेन सहित हाई ब्लड प्रेसर सहित लिपिड प्रोफाइल सब सहित डायरेक्टली रिलेशनशिप थाए यार आज डीपीएन कहली स्किन टैग बेले बेले छोटे हुए सेगुड़ाक भी आपर मेटाबोलिक सिंड्रोम पारामीटर जाए गोटे स्पेक्ट्रम जाता भी आपको लाइफ स्टाइल चेंजेस बहुत इंपोर्टेंट सब लाइफ स्टाइल चेंजेस बहुत इंपोर्टेंट फास्ट है स्ट्रेस फ्री लाइफ रहेंगे सब बेले स्ट्रेस को अवॉइड करेंगे एवं तो देखुंत करोना चलती पूरा एत स्ट्रेस लोक तो आम आप खाली आप कोविड गाइडलाइंस मानवे आउ किसी आपको दरकार ना आउ तो आपको किसी करवा ही दरकार नहीं स्ट्रेस नेबार किसी कारण ही ना जिते स्ट्रेस ने सब रोग जो कस्मेटिक पार्ट पल आसा ब्लाक स्पट मेलाजमा एवरीथिंग आप सब रोग हम आम कितने डिजिज भी अच्छी स्पेसीफिक स्ट्रेस रिलेटेड स्ट्रेस फ्री रुहतु सनस्क्रीन मस्ट यूज करूँ दुकान रू किसी मेडिसिन आणिक लगातुनि आ इते जो कॉस्मेटिक देखिकी एक्साइटेड हे की किछि भी एक्सपेरिमेंट फेस ऊपर करंतु फेस आपनकर सब किछि केना सब जगह रे आपनकर फेस वैल्यू बहुत इंपोर्टेंट जोडी की जानतु बाहर को जानतु जॉब जानतु आपनकर जहां भी करंतु जो जगह रे भी फर्स्ट आछि फेस वैल्यू जो कहंती फेस वैल्यू बहुत इंपोर्टेंट फेस रे किछि एक्सपेरिमेंट करंतुनि जहां भी करंतु डॉक्टर को पचारे की करंतु बहुत इंपोर्टेंट फेस सेतपई को रिक्वेस्ट करबे किछि भी ओटीसी ड्रग ओवर द काउंटर ड्रग यूज करबे नाही विभिन्न रोगर कारण ओ निराकरण संपर्क रे डॉक्टरन कठारु जानिबा पई स्वास्थ्य प्लस ओडियार यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करंतु।